अज असी बाबा बंदा सिंह बहादुर का 350 साल जो जन्मदिन है उन्हों मना रहे हैं, अज उस टाइम मना रहे हैं जो मोदी हुकूमत ने साड़ियां जमीन से आखा साड़ियां जमीन खोना चाहती है। वो इस इतिहासक थान पर इतिहासक लड़ाई के दौरान एक नवा इतिहास सिरजन के उद्देश के नाल इतने कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, क्योंकि बाबा बंदा सिंह बहादुर साढ़े इतिहास का वह महानायक आ जिन्होंने पंजाब के पहली बारी एक जमहूरी राज स्थापित करने की जी कोशिश की। खेती कानूनों खिलाफ जी लड़ाई है चरम सीमा तक पहुँची हुई है, ये एक इतिहासक मौका मेल है। सत श्री अकाल जी, तुसी देख रहे हो JBS टाइम, मैं जगवीर आजाद। जिस तरह के तुहानू अज पता है कि मोगा जिला के तहसील निहाल सिंह वाला के अधीन पिंड दीना साहब किसान कॉन्फ्रेंस रखी गई है, जिथे कि बाबा बंदा सिंह बहादुर का 350वां जन्म दिहाड़ा मनाया जा रहा। और इस संबंध में साढ़े नाल कीर्ति किसान यूनियन नौजवान विंग के जिहड़े मैंबर ने, आओ उन्हां नूं पुछदे हां कि किस तरह तुसीं इहदी सपोर्ट दे विच आए। हाँ जी साहिल जी, पहला सारा स्वागत कर दी साडे चैनल ते। धन्नवाद जी बहुत बहुत। तुसीं अज कॉन्फ्रेंस ते आए हो, मतलब तुसीं एक जन्म दिहाड़ा मनाउण दे लई आए हो जां मतलब किसानां दी सपोर्ट च आए? जी असीं दोवें कार्ज जिहड़े आ उह कर रहे हां कि अज बाबा बंदा सिंह बहादुर जी का 350वां जन्म दिहाड़ा असीं किरती किसानियों वल्लों मना रहे हां, और एक किसान कॉन्फ्रेंस करके मना रहे हां कि जिवें बाबा बंदा सिंह बहादुर ने सानू जगीरदारी तोड़ के जिहड़ा जमीना दे मालक बनाया, ते अज मोदी सरकार जिहड़े खेती विरोधी कानून पास करके कारपोरेट नूं जिहड़ा जमीना उह देना चाहुंदे आ, उहनां दा कब्जा करवाउणा चाहुंदे आ, उस असीं नौजवानों नूं और किसानों नूं इह सुनेहा देना चाहुंदे कि बाबा बंदा सिंह बहादुर की विरासत तों जिहड़ा उह जाणू होण, दीना साहिब उह पवित्र जगह जिथे आप खड़े हाँ उत्थे गुरु साहब जी ने, गुरु गोबिंद सिंह जी ने जफरनामा लिखा सी, औरंगजेब नूं ललकारिया सी, ते आपां भी नौजवानों नूं खास करके किसानों नूं इस इतिहास तों जाणू करवाउणा चाहुंदा कि अज भी उस तरीके नाल जिहड़ा जिहड़ा दिल्ली तख्त औरंगजेब बैठा मोदी उहनूं जिहड़ा ललकारन दी उह लोड़ है। ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਹਰ ਪਿੰਡ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪੁਤਲੇ ਫੂਕੇ ਗਏ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਜੀ ਇਹ ਨਵੇਕਲੀ ਪਹਿਲਕਦਮੀ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਨਵੀਆਂ ਪਿਰਤਾਂ ਪਾਈਆਂ ਨੇ, ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬਦੀ ਅਤੇ ਨੇਕੀ ਦੀ ਜਿੱਤ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਦੁਸ਼ਹਿਰਾ, ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਵਣ ਦੇ ਪੁਤਲੇ ਫੂਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਪਿਛਲੇ ਕੁਛ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜਿਵੇਂ ਦਲਿਤ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਲਕਦਮੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਰਾਵਣ ਜਿਹੜਾ ਐਡਾ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸੀਤਾ ਨਾਲ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਾੜਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਦਾ ਬਦਲਾ ਲਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਵਣ ਦੇ ਪੁਤਲੇ ਨਹੀਂ ਫੂਕੇ, ਤਾਂ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਵੀ ਰਾਵਣ ਦੇ ਪੁਤਲੇ ਨਹੀਂ ਫੂਕਣੇ, ਅਸਲੀ ਜਿਹੜਾ ਬਦੀ ਦੀ ਜੜ ਆ ਉਹ ਮੋਦੀ ਕੇ ਆ, ਅੰਬਾਨੀਆਂ ਅਡਾਨੀਆਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਆ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਤਲੇ ਫੂਕੇ, ਅਤੇ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਕਿ ਖੇਤੀ ਵਿਰੋਧੀ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਰੱਦ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਹ ਹੋਰ ਭਖੂਗਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਸ਼ਰਤ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਣਗੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਧਰਨੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਰੀ ਰਹਿਣਗੇ ਜਾਂ ਚੱਕੇ ਜਾਣਗੇ? ਜੀ ਆਪਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੀਏ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੋਈ ਉਹ ਇੱਕ ਫਾਸ਼ੀਵਾਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਚੋਣਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹਰਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜੰਗ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਧਰਨੇ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ ਲਗਾਤਾਰ, ਰੇਲਾਂ ਜਾਮ ਨੇ, ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ, ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਔਰ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਦੇ ਨਾਸੀ ਧੂੰਆਂ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਗੀਤ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤਾਂਗੇ ਜ਼ਰੂਰ, ਜਾਰੀ ਜੰਗ ਰੱਖਿਓ, ਇਹ ਜੰਗ ਜਾਰੀ ਰਹੂਗੀ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਲੰਬੀ ਆ, ਔਖੀ ਵੀ ਆ, ਪਰ ਜਿੱਤ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਹੋਣੀ ਆ। ਇਹ ਸਨ ਜੀ ਕੀਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਨੌਜਵਾਨ ਆਗੂ ਸਾਹਿਲ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਆ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਸੂਬਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਆਓ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਇਸ ਨੂੰ? ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਮੋਦੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ, ਭਾਜਪਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਠੀਕ ਨੇ। ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ, ਛੋਟੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਵਪਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦੇਣਗੇ, ਔਰ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੇ ਸਮੁੱਚੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਜਿਹੜੀ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਸਮੇਤ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। 27 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਪੱਧਰ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕੇ ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਘੇਰਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਔਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਧਰਨੇ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਵਿੱਚ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ
सिंगर ने नौजवान ने वह भी इस मतलब बहुत सपोर्ट कर रहे हैं की कहना चाहोगे उन्होंने बारे। देखो इस अंदोलन दे सारे लोग ही ने समुचे पंजाब का घोल बन चुका पहला कह दी समुचा शहरी लोग ने नौजवान ने किसान आ मजदूर आड़ती है समुचा पंजाब इन्हां घोलों के जिहड़ा हैगा वो कुद चुका और ये शुभ शगन आ पंजाब दे वास्ते कि इस घोल ने पंजाब दी चों निराशा कढ़नी आ पंजाब दे लोकां नूं एक वड्डी लड़ाई वाले पासे तोरना और जदों ये लड़ाई जेतू होकर निकलांगे तो पंजाब फिर एक उस तरह की विरासत जिहड़ी पंजाब दे च लड़न भिड़न दी रही अपने हक्कां दे लई वो फिर जिहड़ा उस तरह की संघर्षां दी जिहड़ी शानामती विरासत आ वह फिर बहाल होऊ। जिस तरह देखिया कि असी कल जिहड़े पूरे पंजाब ही नहीं बहुत सारे जिहड़े देश दे पिंड शहर ने उन्हां दे विच मोदी दे पुतले फूके गए रावण दी जगह और तुहानूं लगदा कि इस चीज़ नाल हुण फर्क पैण वाला है? देखो मोदी सरकार के खिलाफ तो बहुत वड्डा अंदोलन चल रहा 25 सितंबर नूं जदों पंजाब बंद का सद्दा सी वो भारत बंद का सद्दा बन गया और 2 करोड़ लोगों ने पूरे देश दे विच इन्हां कानूनां दा जिहड़ा सीगा विरोध किया। जितों तक मोदी दे फर्क पैण दा हैगा बिहार चोणां च उहने इहदे ते बोलिया इहदा मतलब उहदे दिमाग 'च दा अंदोलन घूम ही रहा ना फिलहाल वो भावें मने भावें ना मने असर उन्होंने अंदोलन का हैगा पर यह अंदोलन कहना रुकना जिन्ना समा मोदी सरकार इन्होंने कानूनों तो पिछे नहीं हट जाती यह अंदोलन जो जारी रहेगा। तो यह सूबा मीत प्रधान रजिंदर सिंह जी उन्होंने कहना है कि जी केंद्र सरकार आ जोड़े उन्होंने बिल पास किए आ अगर उन्होंने जदों तक वापस नहीं करती जोड़े ये अंदोलन आ प्रैस कॉन्फ्रेंसा जोड़े है धरने बजारे इस तरह ही जारी रहने जे वी एस टाइम तो जगवीर आजाद। अज असी बाबा बंदा सिंह बहादुर का 350 साल जो जन्मदिन है उन्हों मना रहे हैं अज उस टाइम मना रहे हैं जदों मोदी हुकूमत ने साड़ियां जमीना ते अख है साड़ियां जमीना खोना चाहती है वह उस टाइम असी जिहड़ियां साड़ियां जमीना है ये असी खुद किसी टाइम मालिक नहीं सी हुंदे इन्हां जमीनां दे मालक सानू बाबा बंदा सिंह बहादुर ने बनाया उन्हें इसे जगीरदारी नू खत्म किया जमीन जिहड़ा वाहुण वाला उन्हूं जमीन दित्ती। अज बदकिस्मती है भी पंजाब दे किसान ने सारे हिंदुस्तान नू अनाज दिता अनाज दे भंडार भरे पर अज मोदी सरकार सानू जमीन तो पासे करना चाहुंदा उह साडा झोना भी लुटना चाहुंदा हर गल वो साडे जनां धक्केशाही कर रहा इस दे खिलाफ अज किसान लहर पूरी जोरां ते चल रही है उस गेड़ च अज असीं बाबा बंदा सिंह बहादुर का शहीदी दिहाड़ा मना रहे हैं तां कि इस थां तों किसे टाइम साडे साहिब गुरु गोबिंद सिंह जी ने सेंटर दी सरकार नूं ललकारिया सी ते अज फिर असीं उस जगह ते खड़े हो के दीना साहिब दे स्थान ते मोदी की हुकूमत ललकार दे हैं उही लड़ाई अज है जिहड़ी साडी साहिब गुरु गोबिंद सिंह जी दी उस लड़ाई नूं अज साडा फर्ज बनता अगे तुर के मोदी नूं चुकाइए तां कि पंजाब दा किसान बच। अज असीं किरती किसान यूनियन वल्लों इत्थे दीना साहिब जिथे गुरु गोबिंद सिंह जी होरां ने जफरनामा लिखिया सी औरंगजेब नूं इस इतिहासक थान ते इत्थे इतिहासक लड़ाई दे दौरान एक नवा इतिहास सिरजन दे उदेश दे नाल इत्थे कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि अज पंजाब दी किसानी इस पवित्र स्थान ते आके प्रण करेगी कि असी जिहड़ी मोदी हुकूमत ने जिहड़े किसानी नूं खत्म करन वास्ते और समुची आर्थिकता नूं तबाह करन वास्ते 3 खेती कानून लैके आंदे आ उहनां नूं रद्द कराउण दे लई और जिहड़ियां जल जंगल जमीन वेचण दीआं नीतियां ने इस मुल्क दे विच जिंदे तहत सब कुछ कारपोरेट नूं लुटाया जा रहा और नीतियां उलटाउण दे लई असी इत्थे प्रण करन वास्ते इत्थे आए हाँ क्योंकि बाबा बंदा सिंह बहादुर साडे इतिहास का वह महानायक आ जिन्हां ने पंजाब दे विच पहली वारी एक जमहूरी राज स्थापित करन दी जिहड़ी सी कोशिश कीती पहली वारी बेजमीनियां नूं जमीनां दे मालक बनाया और हर धर्म और जात का जिहड़ा वितकरा सीगा वह खत्म किया। अज बाबा बंदा सिंह बहादुर नूं जिहड़ियां इत्थों दीआं हाकम जमातां ने ना तो उन्होंने जन्म दिहाड़े ते ना शहीदी दिहाड़े ते उस तरह याद करदियां ने क्योंकि साडे ने साडे सानू उन्होंने जमीना दे मालक बनाया सानू उन्होंने जिहड़ा आजादी नाल चलना सिखाया तो उन्होंने 350 साल जन्म दिहाड़े ते अज असीं 4 कॉन्फ्रेंसां कर रहे हां
अज नवां शहर के राहों च भी कर रहे हैं, इत्थे मोगे के दीना साहब कर रहे हैं, और कल नूं गुरदास नंगल जिथे बाबा बंदा सिंह बहादुर होरां की गिरफ्तारी हुई और सरहंद दे विच जिथे उन्होंने सरहंद की इट ना इट वजाई सी, सिर्फ समागम नहीं कर रहे गए, ये प्रेरणा लैन वास्ते और पंजाब के इस किसान घोल नूं जित तक पहुँचाउण वास्ते असीं इत्थे जिहड़ी हैगे समागम उह कर रहे हैं। अज किरती किसान यूनियन वालों बाबा बंदा सिंह बहादुर जी के 350 साल जन्म दिहाड़े ते किसान कॉन्फ्रेंस की जा रही है दीना साहब की इतिहासक धरती ते। इस तरह ही राहों जिथे बंदा बहादुर ने घमासान का युद्ध लड़िया सी और कल सरहंद जी की इट नाल इट खड़काई तो गुरदास नंगल जिथे उन्हां दी गिरफ्तारी हुई सी उत्थे कल की जा रही है। तो अज की यह किसान कॉन्फ्रेंस खास करके इस तरह के माहौल की जा रही है जदों पंजाब की जिहड़ी किसानी आ मजदूरां संघर्षां दे राह ते आ, खेती कानूनों खिलाफ जिहड़ी लड़ाई उह चरम सीमा ते पहुंची हुई है। एक इतिहासक मौका मिला है कि इधर 350 साल बंदे बहादुर दा आ गया तो उधर संघर्ष चल रहा है। बंदा सिंह बहादुर वह नायक वह सिख जरनैल होया जिन्हें जागीरदारी के खिलाफ लड़ाई लड़ी, पंजाब जागीरदारी खत्म करके जोड़े मुजारे किसान सके उन्होंने जमीन के मालक बनाया, मालक किसानी भी अज है पंजाब बंदा सिंह बहादुर की बदौलत है। इस करके ही उस किसान आगू तो बाबा बंदा सिंह बहादुर तो प्रेरणा लैन वास्ते अज की जी किसान कॉन्फ्रेंस है वो की जा रही है। अज की किसान कॉन्फ्रेंस पूरी सफल रही है। असी नौजवान भारत सभा वालों जिते किसानी के संघर्ष शामिल हो रहे हैं इस किसान कॉन्फ्रेंस की भी हमायत कर रहे हैं। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਸਾਧਿਆ ਨਵਾਜਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਤੜਫ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਗਲ ਵਿੱਚ ਕੱਲਾ ਪਾ ਕੇ ਆਗਿਆ ਮੰਗਦਾ ਸਤਗੁਰ ਦਾਸ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਮਝੇ ਹਜ਼ੂਰ ਬੰਦੇ ਲਲਕਾਰ ਦੇ ਨੇ
जुड़े हुए पंजाब के बहादुर लोगों, अज असि उस महान धरती के उत्ते पहुंचे हाँ जिथे गुरु गोबिंद सिंह जी ने दिल्ली के नाम जफरनामा लिखिया, खत लिखिया और उस तो बाद औरंगजेब जिहड़ा सी उह खत्म होया। इस तो बिना अज जदों असी साडे उस महान नायक बाबा बंदा सिंह बहादुर नूं याद कर रहे हैं जिसने सानू जमीन का मालिक बनाया, अज बड़ा मौका मेल है कि जदों असी उस नायक नूं याद कर रहे हैं जिसने सानू जमीन के मालिक बनाया सी तां अज उही जमीन सब तो खोलिया जा रही है। और असी जदों बाबा सिंह बंदा सिंह बहादुर का इतिहास पढ़ते हैं तो सानू पता लगता है कि बाबा बंदा सिंह बहादुर ने जिथे सरहद की एक न एक गड़काई लोगों के जबर से जुलम ढाने वाले सिद्ध किया, उन्होंने नथा पा के उन्होंने घरीसिया है तो वोदे नाल नाल बाबा बंदा सिंह बहादुर ने आम दबे कुचले लोगों का जीवन पद्धर उच्चा चुकने लई उन्हां दी बेहतर जिंदगी देने दे वास्ते उन्होंने पंजाब दे इनकलाबी दे नाम तों बिना होर कोई धर कोई पार्टी कोई कुछ नहीं कह सकता कि असीं बाबा बंदा सिंह बहादुर दी सोच नूं जिंदा रखिया, क्योंकि इन्हां इनकलाबी दे नाम ही पंजाब दे अंदर देश दे अंदर किसानां दीआं जमीनां नूं बचाया कारपोरेट कर बंदा सिंह ने सी मालिक बनाया खेतां दे मजारिआं नूं। कविशी तो खुश हो गया कला का लगातार मान सम्मान कर रहे हो, ये बहुत बहुत धन्यवाद। लोक एकता जिंदाबाद, किसान यूनियन जिंदाबाद, किसान यूनियन जिंदाबाद। इतिहास पंजाब के लोग उन्होंने लोगों की